तो दोस्तों, यदि आप रियलमी का फ़ोन यूज करते हैं और आप अपने रियलमी फ़ोन को अपडेट कर दिए हैं, उसके बाद आपका वॉल्यूम कम हो गया है, आवाज़ बहुत स्लो आ रहा है, तो यहाँ पे देख सकते हैं सेटिंग। इसको करते ही आपका रियलमी फ़ोन का वॉल्यूम 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसे ही और 2 सेटिंग बताऊंगा, जिसको करने के बाद आप अपने रियलमी फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। आप अपने फ़ोन को अपडेट कर देते हैं तो यह सेटिंग बंद हो जाता है, जिसकी वजह से आपका आवाज़ स्लो हो जाता है। तो चलिए, यह सेटिंग आपको कहाँ मिलेगा मैं आपको बताता हूँ। तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला। वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद चलिए आते हैं फ़ोन के सेटिंग में। जब आप अपन रियलमी फ़ोन को अपडेट करते हैं तो यह सब सेटिंग ऑफ हो जाता है, जिसकी वजह से आपका आवाज़ स्लो हो जाता है। तो अब आपको आना है साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ पे मीडिया को फुल कर देना है। देन आपको नीचे रियल साउंड टेक्नोलॉजी पर क्लिक करना है। यहाँ पे रियल एचडी साउंड को ऑन कर लेना है। शायद आप अपन ईयरफोन को कनेक्ट करे रहेंगे तब ये सेटिंग काम करेगा। देन स्मार्ट मूवी गेम म्यूजिक, यहाँ पे 4 ऑप्शन है। यदि आप इसे नॉर्मल स्मार्ट पे छोड़ सकते हैं तब भी आपका आवाज़ बहुत बढ़ जाएगा। यदि आप मूवी देख रहे हैं तो मूवी कर सकते हैं, गेम खेल रहे हैं तो गेम पे, म्यूजिक सुन रहे हैं तो म्यूजिक पे। नहीं तो आप नॉर्मल स्मार्ट पे कर देंगे तो आपका आवाज़ बहुत बढ़ जाएगा। तो यह सेटिंग करने के बाद अब आपको बैक आना है। अब आपको आना है अपने फ़ोन के एडिशनल सेटिंग में। देन एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। अब हियरिंग पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर मोनो ऑडियो दिखाई देगा, यह बंद होता है सेटिंग, तो इसको ऑन कर लेना है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। आपका स्पीकर एकदम बिल्कुल स्लो आवाज़ आ रहा होगा तब भी ठीक हो जाएगा। चाहे आपका स्पीकर फटा रहेगा तब भी ठीक हो जाएगा। तो यह करने के बाद अब तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग, दोबारा एडिशनल सेटिंग में आना है। देन नीचे डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक करना है। यदि आप डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करना जानते हैं तो आपको अबाउट फोन में जाने के बाद वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको स्लाइड करके नीचे आना है थोड़ा सा। नीचे आने के बाद सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग, इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है तो इसको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा रियलमी फ़ोन का। अब आपके रियलमी फ़ोन का अपडेट होने के बाद भी आवाज़ फास्ट हो जाएगा। आप अपडेट करते हैं तो यह सब सेटिंग ऑफ हो जाता है। मैंने इस पर वीडियो पहले ही बनाया था, लेकिन सब लोगों ने अपडेट किया फ़ोन तो आवाज़ स्लो हो गया है, तो मैंने सोचा दोबारा बना देता हूँ। कमेंट कई बंदे किए थे। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।